फैमिली। हाँ, मुझे लगा ही था कि मैं सही चूज कर रहा हूँ। अगर इतना टेस्टी खाना मुझे हमेशा मिलता रहा तो कांटेक्ट करने के लिए तैयार हूँ। तुमसे मिलकर अच्छा लगा। फिर से तू बोलता है सोए की तरह। तुम जितना दिखते हो उससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो। सोए बहुत स्ट्रॉन्ग है ना? एक मिनट ऐसे अपने हिसाब से टॉपिक चेंज मत करो। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। तुम शायद एक रेयर पिक्सी ड्रैगन हो, है ना? क्या तुम सच में मेरे फैमिली बनना चाहते हो, वो भी सिर्फ खाना खाने के लिए? मैंने सोच लिया है।